दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। कल हमने फेसबुक पेज के ऊपर इसे यहाँ पर पब्लिश किया था कि इस बॉक्स को जो है हम यहाँ पर खोलने वाले हैं। तो इसके अंदर क्या है जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं, ज़्यादा समय आपका न खराब करते हुए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने बॉक्स यहाँ पर रखा हुआ है और इसको जो है थोड़ा सा यहाँ पर खोल लेते हैं। इसकी प्राइस है लगभग अगर फ्लिपकार्ट से मंगवाते हैं तो 1000 रुपये का आपको पड़ने वाला। काफ़ी बढ़िया सी चीज़ है, थोड़ा सा और दिल थाम के यहाँ पर बैठिए और जल्दी जो है मैं इसको यहाँ पर अनबॉक्स कर देता हूँ। तो इसको यहाँ पर खोल लेते हैं आप ही के सामने, जो है पहली बार मैं भी इसे ओपन कर रहा हूँ कैमरा के सामने। तो खोल लेते हैं इसको। काफ़ी बढ़िया सा जो है मैंने एक प्रोडक्ट यहाँ पर मंगवाया है जो कि काफ़ी पोर्टेबल और कहीं पर भी आप इसे जो है यूज़ कर सकते हैं। इसको रखते हैं साइड में। अब इसको यहाँ पर खोलते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर जो है कुछ टेप वगैरह लगा हुआ है तो इसको हटा देते हैं और मेन प्रोडक्ट पर आते हैं। इसको काफ़ी टाइटली जो है पैक किया गया है। दोस्तों ये है हमारा प्रोडक्ट जो कि मैंने ऑनलाइन यहाँ पर मंगवाया है। काफ़ी बढ़िया सा जो है एक ट्राइपॉड है। अगर इसे सीधा रखूँ तो कुछ इस प्रकार से दिखता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कैमरा के अंदर। काफ़ी बढ़िया, मतलब एक पोर्टेबल है। इसे आप अपनी पॉकेट में भी डालकर ले जा सकते हैं, अपने बैग के अंदर भी डाल सकते हैं। काफ़ी छोटा सा है, लगभग इतनी सी साइज़ का। तो और ज़्यादा ओपन कर लेते हैं इसे आगे। काफ़ी सारी जो है यहाँ पर टेप्स लगाई हुई है, तो थोड़ा सा इसे और यहाँ पर ओपन कर लेते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर बढ़िया सा जो है पोर्टेबल ट्राइपॉड आप इसे बोल सकते हैं। और इसके साथ हमें क्या मिलता है, एक ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल मिलता है, जिससे हम जो है इसको कैप्चर कर सकते हैं, वीडियो वगैरह आप कैप्चर कर सकते हैं। अगर मोड पे रखें तो इसे ऑन ऑफ की जो साइड में दी गई तो ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसमें यहाँ पर जो है कि बैटरी अंदर दी गई है और उसे आप जो है चार्ज कर सकते हैं। जैसे कि MP3 प्लेयर वगैरह आते हैं, उसी के टाइप का जो है ये वाला ब्लूटूथ कंट्रोलर है। इसमें प्लस माइनस की 2 कीज भी दी गई हैं, जिससे जो आप अपने स्मार्टफोन की वॉल्यूम जो है कम तेज़ यहाँ पर कर सकते हैं, या फिर इससे जो है जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। तो ये अलग अलग कंडीशन में अलग अलग आपको काम यहाँ पर दे देता है। साथ ही यहाँ पर एक मोबाइल होल्डर दिया गया है, इसको भी देख लेते हैं पहले, उसके बाद हम ट्राइपॉड को ओपन करके देखते हैं कितना लंबा यहाँ पर निकल के आता है। तो ये एक बढ़िया सा यहाँ पर होल्डर दिया गया स्मार्टफोन के लिए। तो इसे यहाँ से जो है ऐसे करो और इसमें स्मार्टफोन रख दो, बस चिपक गया। ठीक है, अब जो है इसमें और क्या यहाँ पर दिया गया वो भी देख लेते हैं। तो एक USB दी गई है इसे चार्ज करने के लिए। ठीक है, रखते हैं साइड में। और ये एक इसका जो है यहाँ पर इसमें रखने के लिए थोड़ा सा ये दिया गया है, अगर आपको चाहिए तो आप इसमें फिट कर सकते हैं इसको। बस हो गया। थोड़ा सा इसको निकाल देता हूँ। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये कितना बड़ा है। तो साथ ही जो है यहाँ पर हम देख लेते हैं कि यहाँ पर की दी गई है। इसको थोड़ा सा यहाँ पर ढीला करने के बाद जो है आप इसमें स्मार्टफोन या लगा सकते हैं, इस प्रकार से भी लगा सकते हैं और इस प्रकार से भी लगा सकते हैं। तो दोनों साइड से लगा सकते हैं। तो इसे आप ट्राइपॉड के काम में भी ले सकते हैं, साथ ही जो है सेल्फी स्टिक के काम में भी ले सकते हैं। तो दोनों पर्पज़ में जो है ये यहाँ पर काम आ जाती है। तो अब नीचे से इसको खोल के देखते हैं। ये यहाँ से खुल गया है तो काफ़ी बढ़िया सा लग रहा है। और वहीं पर ये देखिए इस प्रकार से आप इसे जो है काफ़ी बढ़िया से स्टैंड कर सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और उसके बाद जो है आप इसमें से काफ़ी सारे यहाँ पर निकाल सकते हैं। अभी एक एक करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर। तो लगभग ये काफ़ी बढ़िया सा पोर्टेबल यहाँ पर हो जाता है। तो इसके ऊपर आप कैमरा लगा सकते हैं, स्मार्टफोन लगा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया से जो है इसे एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे की तरफ से भी जो है काफ़ी यहाँ पर स्क्रू वगैरह लगाए गए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये काफ़ी बढ़िया से जो है इसे डिज़ाइन किया गया है। इसके अंदर लाइट वेट है, तो सेल्फी स्टिक या फिर कहें कि सेल्फी वगैरह लेने के लिए भी आप इसे यूज़ ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया से जो है आपको यहाँ पर काम दे देगा। बस इसको करना क्या है, यहाँ पर इसे माउंट कर देना है। ठीक है, और इसकी एक अच्छी बात ये है कि अगर साइड से ऐसे करना आपको तो ऐसे भी इसे कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको पकड़ना है या फिर इसको थोड़ा बहुत इधर उधर भी कर सकते हैं आप, और उसी के साथ जो है काफ़ी बढ़िया से काम कर देगा। बस ठीक है, मतलब अगर ट्रेवलिंग वगैरह आप ज़्यादा करते हैं तो ये वाला ट्राइपॉड आपके काफ़ी काम यहाँ पर आ सकता है। इसके ऊपर आप कैमरा लगा सकते हैं, अपना DSLR कैमरा लगा सकते हैं, इसमें स्मार्टफोन लगा सकते हैं, इसे ही सेल्फी स्टिक की तरह यूज़ में ले सकते हैं और
ट्राइपॉड भी ये बन जाता है और साथ ही जो एक रिमोट कंट्रोल भी इसके साथ दिया गया है, तो दूर रखकर जो आप फोटो वगैरह निकाल सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया सा जो है प्रोडक्ट आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो ये वाला प्रोडक्ट जो है आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में बताएं जरूर, और नेक्स्ट प्रोडक्ट जो है मैं आपके लिए जल्दी यहाँ पर लेके आऊँगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको काफ़ी सारी जानकारी मैंने इसके बारे में दी होगी, काफ़ी बढ़िया सा एक प्रोडक्ट आपको यहाँ पर मैंने दिखाया होगा अनबॉक्सिंग करके। तो चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे। कोई सवाल है कोई सुझाव है तो कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।